اسلام علیکم گڈ مارننگ جی ان کے پروگرام صدر وار شمار حضر خدمت امید کہ سن ناظرین آن بخیر وافیت اللہ تعالیٰ تھو تھی سارے بحثیت و سلامت اردو دور کوٹ ناظرین آج سے برسوار اکتوبر زتوہ آز وہم تاریخ تروہ ربیع الاول سدہ شیت ستجی ہجری آز راتس اس پور رود پیوان اور جس وقت ابھی ہم اسٹوڈیو آ رہے تھے اس وقت بھی بارشیں ہو رہی تھیں اور بارشوں کا اس وقت بڑا انتظار رہتا ہے خاص طور سے باغ مالکان کو کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ بارشیں جو ہیں اس سے جو سیب کا رنگ ہے اس میں نکھار آئے گا لیکن آج کی یہ بارشیں جو ہیں یہ صرف بارشیں ہی نہیں بالائی علاقوں میں برف باری کی صورت میں بھی آئی ہیں تو اس کی وجہ سے میوہ صنعت کو جو ہے مزید نقصان پہنچنے کا احتمال ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یہ بارش جو ہے یہ رحمت ہی آئے اور رحمت ہی بن کے ہماری جو باغ مالکان ہیں ان کے لیے بھی اچھی خبر لے کے آئے بارشیں کوئی بڑا انجوائے کرتا ہے کسی کو اچھا لگتا ہے بارشوں کا موسم اور بارشیں ہونا بارشوں میں گھومنا ٹہلنا ادھر ادھر جانا لیکن آج کل اگر ہم دیکھیں تو کشمیر میں اس وقت شادیوں کا موسم چل رہا ہے خاص کر دیہی علاقوں میں تتہ تمن آس بچاروں ٹینٹ لگ مت باقی چیز اور یور آن پس آم تمہ وز بڑا گسان مشکل انسانس یہ ٹینٹ مزم زن آن پس بہت تمن خاطر بڑ پت انتظام کرن کہ کم بوڑ ہال گھس آن یا کن جائے گھس کھان جائے آن یہ زن ہیکو بت وت دت تو اس صورتحال میں ہمارے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم ان ہمسائیوں کی ان رشتہ داروں کی حمایت کریں ان کی مدد کریں تاکہ وہ اس جو ان کا یہ فنکشن ہے اس کو خوش اسلوبی سے انجام دے سکیں اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز یہ کہ ایک ہماری عادت ہے کہ جس وقت بارشیں ہو رہی ہوں تو ہم گھر سے نکلتے ہیں اس گاڑی مز نیران ہیٹر ہن آن کران لائٹ میوزک چلاوان تو تمہ پتہ پتہ انجوائے کران یہ سفر پتہ لیکن وتہ پہ آسان واریاہن جائن دوب تو ہمیں احتیاط سے ڈرائیونگ کرنی چاہیے تاکہ اس وقت جو وہ بچے چل رہے ہوں بڑے چل رہے ہوں بزرگ چل رہے ہوں تمن گھسنی میں چھک ہی نہیں کیا اس وقت جو ہے صبح کا موسم ہے تو بچے اسکول جانے کی تیاری میں ہیں اگر آپ کی گاڑی چلاتے وقت ان کو تھوڑی سی بھی چھینٹیں آ گئی تو وہ بیچارے گھر واپس جائیں گے تمن پن واپس پتہ وردی بدلاؤ آشا دوئیں وردی نہ آشا اس لیے تھوڑا سا ہمیں احتیاط کی ضرورت ہے تاکہ ان کا راہگیروں کا بھی خاص خیال رکھا جائے ابھی جب میں اسٹوڈیو آ رہا تھا تو ایک دلچسپ نہیں کہوں گا میں ایک اچھی بات نہیں دیکھی میں نے ٹی آر سی کے جو گیٹ ہے ٹی آر سی گیٹ کے بالکل سامنے اتنا پانی جمع تھا وہاں پہ اتنے ٹورسٹ گاڑیوں کا انتظار کر رہے تھے سومو کا انتظار کر رہے تھے شاید جموں جانے کے لیے وہاں پہ انتظار ہو رہا تھا لیکن وہاں پہ بارش اتنی جمع ہو چکی ہے بارش کا پانی ابھی میرے خیال سے اتنی بھی نہیں ہوئی کہ وہاں پہ جمع ہو جاتا وہاں بالکل تالاب ایک جیسا بنا ہوا تھا اور ہماری گزارش ہے ایس ایم سی کمشنر عامر صاحب سے کہ اس چیز کی طرف توجہ مبذول کی جائے اور فضل صاحب جو ہمارے ٹورسٹ ڈپارٹمنٹ ٹورزم ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ اس چیز پہ توجہ مبذول کی جائے اور اس کے ساتھ ہی جو ٹورسٹ پولیس اسٹیشن ہے اس کا جو بورڈ ہے باہر وہ اتنا شیوی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ جب ٹورسٹ گاڑی سے اتر کے اگر اس بورڈ کو پہلے دیکھے تو کشمیر کا جو نقشہ ہے اس کی آنکھوں میں کچھ اور ہی سما جائے گا بہرحال آج کے پروگرام میں بھی دو میزبان آپ کی خدمت میں حاضر ہیں یہ پروگرام لے کر کے گڈ مارننگ جین کے میں رہوں گا آپ کے ساتھ آپ کا میزبان ڈاکٹر جاوید اور میرا ساتھ نبھائیں گی ہمارا شبیہ السلام علیکم بس دعا شکر اللہ کا الحمدللہ یہ سر نہ کہیں آپ بس اٹس آؤٹ آف ریسپیکٹ چلے کیپ آن ٹیلنگ دس ایوری ٹائم اچھا لگتا ہے خیر السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ آپ سبھی کا بہت بہت استقبال اور خیر مقدم کرتے ہیں آپ کے اپنے من پسند پروگرام دیٹ از گڈ مارننگ جی اینڈ کے ناظرین ہم بھی یہی امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے تندرست ہوں گے ہماری یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ سے آج کا جو یہ دن ہے آپ سبھی کے لیے برکتوں اور رحمتوں والا دن ہو ناظرین ہمیشہ یہ بات یاد رکھے گا کہ وقت چاہے اچھا ہو یا برا گزر ہی جاتا ہے بدل ہی جاتا ہے لیکن اچھے وقت میں کیا کرنا چاہیے کچھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تاکہ برے وقت میں جو اچھے لوگ ہیں وہ ہمارا ساتھ چھوڑ دیں
नाज़रीन, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अच्छे वक्त का इंतज़ार कर रहे होते हैं और उन्हें इंतज़ार ही मिलता है, क्योंकि अच्छा वक्त जो है वो कभी भी नहीं आता, उसके लिए खुद जो है हमें कुछ ना कुछ करना होता है। एंड देयर इज़ अ वेरी फेमस कोट फॉर दैट, गुड टाइम विल कम ओनली व्हेन यू विल गेट थ्रू द बैड टाइम। नाज़रीन, आपको ये भी बताना चाहेंगे कि आज हमारे देश में नेशनल सॉलिडेरिटी डे भी मनाया जा रहा है। खैर जावेद साहब, आप अभी बात कर रहे थे बारिशों के रेलेवेंट, मैं उन लोगों में से हूँ जो बारिश को बहुत एंजॉय करती हूँ, लेकिन मेरे ख्याल से ज़्यादा बारिश नहीं होनी चाहिए, एक दिन के लिए सफिशेंट है। अब हमारा ख्याल नहीं चलते हैं, दरअसल एक कुदरत का निज़ाम है, बारिशों का एक निज़ाम है, अल्लाह ताला ने रखा है कि कब बारिश होनी है, कब बर्फ़ होनी है, कब धूप खिलनी है, तो ये सारा निज़ाम चलता है। अब अपने अपने हिसाब से, मैंने अभी अर्ज़ किया कि जिनकी शादियाँ होंगी इस वक्त, तो उनको बेचारों को बहुत तकलीफ़ होगी, अगर जगह नहीं होगी मकान के अंदर या कोई बिल्कुल वो तंग तारीख जगह। लेकिन हम कहते रहते हैं ना कि बारिश जो है अल्लाह ताला की तरफ से रहमत होती है, तो हमें एंजॉय करना चाहिए। इसमें पोशीदा होगा डेफिनेटली, वो हम उम्मीद रखें हमेशा अल्लाह ताला की जात से कि ये जो बारिशें हैं, मैंने भी दुआ की अल्लाह ताला कबूल करे कि ये बारिशें हमारे लिए रहमत ही रहमत साबित हों इंशाल्लाह। और सड़क का क्या हाल है हमारा और मौसम के क्या तेवर रहेंगे आज, महकमे मौसमियात की जो पेशगोई है उसके हिसाब से? जी नाज़रीन, आगाज़ में आपको इंतज़ार रहता है मौसम और शहराओं के हवाले से जानकारी लेने का। फटाफट से आपको बता देते हैं कि आज श्रीनगर का मौसम जो है वो कैसा रहेगा। जैसे कि जावेद साहब अभी कह रहे थे कि जब हम अभी स्टूडियो की तरफ आ रहे थे उस वक्त भी बारिश हो रही थी, तो आज दिन का सीन यही रहेगा, आज दिन भर बारिश हो सकती है। वही दर्जहरा की बात की जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा श्रीनगर का जो दर्जहरा रथ है, इट विल बी अराउंड 14 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की तवक्का है, और कम से कम 8 डिग्री सेल्सियस। और जम्मू की बात की जाए तो जम्मू में ज़्यादा से ज़्यादा 26 और कम से कम 18 डिग्री सेल्सियस रहने की तवक्का है। नाज़रीन, शहरों के हवाले से भी आपको बताते चले कि आज नेशनल हाईवे और SSG रोड पर छोटी गाड़ियों को दोनों तरफ से चलने की इजाज़त दी गई है, और मुगल रोड पर भी LMVs यानी कि जो छोटी गाड़ियां हैं उन्हें दोनों तरफ से चलने की इजाज़त है। नेशनल हाईवे से मुराद आपकी NH 44 श्रीनगर जम्मू को। जी जी। और मज़ीद इतलात के लिए आप जो है दिए गए नंबरात से राबिता कर सकते हैं। जी जावेद साहब, मौसकी के बारे में क्या है? मौसकी आज मुझे, मैंने अभी जब प्रोग्राम का आगाज हुआ तो मैंने कहा कि हमें अच्छा लगता है बारिश में चलना फिरना, म्यूजिक सुनना, लाइट म्यूजिक सुनना, और जो इस वक्त घर में बैठे हुए हैं इस वक्त, मुझे यकीन है कि थोड़ा सा रूम हीटर या किसी तरह की जो है, जिनके घर में जो आसुदा हैं उनके घर में AC लगे होंगे, तो वैसे AC तो ऑन कर हीटर्स पर थोमत, और इसलिए एंजॉय कीजिए गरम गरम चाय की चुस्कियां, हम साथ में गरम गरम पकोड़े होते क्या ही बात है। पकोड़े मेरे ख्याल से 4 बजे की चाय में होते हैं, और सुबह सुबह तो हम बस यही कांदरू का लवासा या यजन अतसुट बनावन छे गरन अंदर, तो वो एंजॉय कीजिए, और डॉक्टर शाइस्ता अहमद की आवाज में ये खूबसूरत नगमा भी एंजॉय कीजिए। आप देखते रहे प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के।
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे एंड के। नाजरीन, मेरा ये मानना है कि अभी करंटली हमारे पास ऐसे बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज और रिसोर्सेज अवेलेबल है जिनको यूटिलाइज करके हम कोई अपना काम कर सकते हैं और एज वेल एज दूसरों को भी जो है रोजगार फराहम कर सकते हैं। इस बारे में मजीद बातचीत होगी आज के मेहमान के साथ, लेकिन अभी वक्त हुआ चाहता है एक छोटे से ब्रेक का। आप देखते रहे अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे एंड के। وچتو ماہرین سن کیا شوبان یو آر جیولرز شوب لاگان آ یو آر جیولرز یہ ہال مارک سن برینڈڈ جیولری لیٹسٹ ڈیزائن علاوہ گارنٹیڈ بیسٹ قیمتس پہ دستیاب چھ تشریف انیو یو آر جیولرز شاہ خاص گج کدل سراب کدل سری نگر ملک کا نامور آئی وی ایف سینٹر وردان امرتسر جالندھر میں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے دو سالوں سے وادی کشمیر میں وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش اور ان کی ڈاکٹروں کی ٹیم کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے جو سالوں سے اولاد کی خوشی کے لیے ترستے تھے۔ تشریف لائیے وردان آئی وی ایف سینٹر مگر ملباغ سری نگر۔ فار اپائنٹمنٹ کال 9814021991। نظم تو چھوچھن پروگرام گڈ مارننگ جین کے یس پر دوست بنا سڈ وچ پر نمن وجن دام براہ راست ٹیل کا سبدان چڈی ڈی کا شت چن لے بیٹھے اور ابھی وقت ہو چلا ہے آپ کی ملاقات آج کے ہمارے مہمان سے کرانے کا۔ اور آج کے مہمان کے حوالے سے اشارتاً ابھی ہمارا نے کہا کہ ہم آج روزگار کے حوالے سے بات کریں گے۔ ایک شعر میرے ذہن میں گزرا کہ عالم روزگار کو آسان بنا دیا، عالم روزگار کو آسان بنا دیا، جو غم ہوا اسے غم جانا بنا دیا۔
रोज़गार का जो मसला है, ये हमारा यहाँ का मकामी मसला भी है, कौमी मसला भी है, आलमी मसला भी है, क्योंकि रोज़गार हासिल करने की जद्दोजहद में पढ़े लिखे नौजवान, हुनरमंद नौजवान बहुत आगे तक कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कामयाबी किसी किसी को मिल रही है। हर किसी के लिए मुमकिन नहीं है कि हुकूमत नौकरियां फराहम करे, लेकिन हुकूमत की जिम्मेदारी होती है कि हर पढ़े लिखे नौजवान को साहिब रोज़गार बनाए। तो उसी जिम्मेदारी को निभाते हुए हुकूमत जम्मू कश्मीर ने आज से 10-15 साल कबल एक इंस्टीट्यूट का क़याम अमल में लाया, जिसे हम JKEDI के नाम से जानते हैं। और JKEDI एक तहरीक थी, एक नया आगाज़ था उस ज़मन में, जहां हम रोज़गार के जो मतलाशी नौजवान हैं उनको एक उम्मीद की किरण देने के हवाले से। पढ़ा लिखा होना काफ़ी नहीं समझा गया, हुनरमंद होना काफ़ी उस पर थ्रस्ट दिया गया, ताकि लोगों को जो नौजवान पढ़े लिखे नौजवान हैं उनको हुनरमंद बनाया जाए, ताकि वो खुद रोज़गार पर ज़्यादा स्ट्रेस दें और अपने लिए ही नहीं बल्कि दूसरों को भी अपने साथ करके रोज़गार के मौके फराहम करें। तो इसी JKEDI के सरबराह जो हैं, डायरेक्टर जो हैं एजाज अहमद भट्ट साहब, वो आज हमारे प्रोग्राम में हमारी दावत पे यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। आज हम इसी हवाले से बात करेंगे कि ये जो JKEDI है, इसका असर हाजिर में आज के दौर में क्या रोल है। और आपका इस्तकबाल है प्रोग्राम में एजाज साहब, बहुत बहुत वालेहाना इस्तकबाल। सबसे पहले नाजरीन हाजरीन को मेरा सलाम, आदाब, सत श्री अकाल। बहुत अच्छा लगा जब आपने, हालांकि रिसेंटली मैंने ज्वाइन किया, आपकी तरफ से दावतनामा आया तो मैंने यस कर दिया। शिदपान के एसओन चुमानुन की जो हमारी जम्मू कश्मीर के जो विजिबल एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, एजाज भट्ट साहब उनमें एक हैं। आपकी विजिबिलिटी ग्राउंड पे भी है, तो विजिबिलिटी जो ऑफिसर्स में होती है, आवाम का जो मसला होता है उसको आप सुनते हैं, समझते हैं और हल करने की भरपूर कोशिशें करते हैं। आप सोशल मीडिया का भरपूर इस्तेमाल कर रहे हैं इन चीज़ों के लिए, तो हमने समझा कि ये एक हफ्ता आपके लिए काफ़ी है डिपार्टमेंट समझने के लिए और अपनी तरजीहात को बिल्कुल एक ढांचे में डालने के लिए, ताकि आप ये जान सकें कि इस डिपार्टमेंट की मामलात क्या हैं। हालांकि आपके लिए कोई बड़ी मुश्किल नहीं होगी, तो शो इंडस्ट्रीज में वरिया अख टाइम गुजरी में बस इयर्स के करीब हो गई, तो इसमें मेरा ज़्यादा जो रहा टेनवर इंडस्ट्रीज में रहा है, मेरा पेरेंट डिपार्टमेंट रहा है। इंशाल्लाह कोशिश करूंगा मैं इंसाफ करने की। और जो आपने कहा कि यूथ के लिए जो बहुत सारी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स हैं, ज़रूर उन स्कीम्स की जो गाइडलाइंस हैं वो ज़रूर कोशिश करेंगे कि वो घर घर तक पहुंचे, स्पेशली जो हमारे फार फ्लंग एरियाज हैं वहां तक हमारी आउटरीच हो, उसमें हमारी कोशिश रहेगी। उसमें मैं चाहूंगा कि जो हमारे यूथ हैं वो आगे आए। हमें भरोसा है, हमें यकीन है कि आप जब अभी इंसाफ की बात कर रहे हैं तो आप इंसाफ डेफिनेटली डिलीवर करेंगे, लेकिन पहले हम इंसाफ करें प्रोग्राम के साथ। वो ये कि आपकी ज़ात के हवाले से पहले हम हमारे नाज़रीन जानना चाहें होंगे कि एजाज सब रोज़ा कहते यमन हिंदुजन बचपन वगैरह कहते गुजरो, तलीम तरबियत तो क्या सिलसिले रूत, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में कित पड़ आवे, तो अगर इस्तेसारन गोड़ करो अत मुतलिक कत आज गया थोड़ा यह है लाई हिश। बिल्कुल जायद साहब, बेसिकली मैं रहने वाला हूँ शोपियान के एक विलेज से जिसका नाम शादाब करेवा है। अच्छा। तो बेसिक जो इब्तदाई तालीम वहीं से हुई है, फिर मैंने इंजीनियरिंग की है REC से, जिसको आज NIT श्रीनगर हजरतबल में। तो फिर कुछ टाइम मैंने एज जूनियर इंजीनियर काम किया एडहाक बेसिस पर, फिर मैंने 1998 से JNK गेजेटेड इंडस्ट्री सर्विस में आया, तब जाके मैंने एज ए प्रोजेक्ट मैनेजर काम किया, लगभग 8-10 साल एज प्रोजेक्ट मैनेजर भी रहा, जनरल मैनेजर इंडस्ट्रीज भी रहा और जॉइंट डायरेक्टर इंडस्ट्रीज भी रहा। इसके अलावा मैं असिस्टेंट कमिश्नर डेवलपमेंट रोल डेवलपमेंट में रहा, एडिशनल DC रहा मैं डिस्ट्रिक्टों में, और डायरेक्टर एजुकेशन रहा मैं 2016 में। इसके अलावा मैं कस्टोडियन जनरल JNK रहा, स्पेशल सेक्रेटरी लेबर एम्प्लॉयमेंट और रिलीफ रिहेबिलिटेशन में काम किया, स्पेशल सेक्रेटरी विंटर सेक्रेटरीट में काम किया, डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर का बड़ा एक टेनवर रहा, बड़ा टेनवर रहा,
और बड़ा इंटरेस्टिंग रिवाइवल रिवाइवल था, कोविड था, बाकी चीजें थी। तो उस वक्त मैं क्रेडिट देता हूँ अपने डिपार्टमेंट को जिन्होंने मुझे साथ दिया और हम कामयाब लीडर तुम जो त्रे मास्क लगे मैं वह फेसबुक तुम फोटोग्राफ तो तुम्हें बागन मं ग तुम मास्क लग हवान तुम बाग वाले तमें कि दवा पशी वगैरह कित कर मगर अख चीज नाइंसाफी कि अगर नुंद बचपन खास वक्त तुम बड़े जबरदस्त लगाव उस फैम खास तौर पे मदर स ज्यादा लगाओ तो उस के उनके बारे में थोड़ा सा हर एक बच्चे को पेरेंट्स नरिश करते हैं, हर एक को करते हैं सपोर्ट करते तो माशाल्लाह हमें भी एक हार्ड प्लेस पर रहते थे जहां हमें पानी फैच करना पड़ता था 3 किलोमीटर दूर से, हमारे पास वाटर सोर्स नहीं था, न इरिगेशन के लिए, न पीने के लिए, न वॉशिंग के लिए। तो मैं इसलिए अपनी वालदा को सलाम करता हूं कि उसने हम 8 भाई बहन थे, 8 भाई बहन की देखभाल परवरिश उस हार्ड प्लेस पर की और सब 8 भाई बहन हम एजुकेटेड हैं, सब गवर्नमेंट एम्प्लॉय है और सब इस वक्त इकोनॉमिकली ठीक साउंड हैं। ये तो मैं उनको सलाम करता हूं और अपनी जो मेरी हमशेरा रही हैं वो फोत हो गई 2010 में, अल्लाह ताला उनको माफ करे। वो दोस्त भी थी, मेंटर भी थी, गाइड भी थी और पूरा उसने पूरा हमें संभाला है आज तक, मतलब जब तक वो जिंदा रहे। जी सर, आपसे ये भी जानना चाहेंगे क्योंकि आपका जो बचपन है बहुत ही अच्छे से गुजरा है लेकिन आपने एट द सेम टाइम हार्डशिप्स भी जो है उनका सामना करना पड़ा आपको, चूंकि आपने बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में जो है काम किया हुआ है, हमें बताइएगा कि अभी तक का जो सफर है वो कैसा रहा, ओवरऑल एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। बिल्कुल, अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है। जब मैं छोटा था, कोई 6th 7th में मैं था, तो उस वक्त हमें रास्ते नहीं थे गांव में, थोड़ा करेवा था, तो जब ये बारिश होती थी, कीचड़ होता था, तो चलने में बड़ी दिक्कत आती थी। तो उस वक्त मैंने कुछ 5 रुपया 10 रुपया जमा करके उसमें थोड़े से पत्थर डाले, वो भी उतना वो नहीं हुआ, गांव में लोग उतने गरीब भी होते हैं, वो कंट्रीब्यूट नहीं कर पाते हैं। फिर मैं 2008 में ACDE आया वहां पर। अच्छा, तो मेरा पहला वही रहा कि मैं इस सड़क को कहीं से कुछ ना कुछ करके, फिर मैंने उसमें JCB लगाया, एक स्कीम में उसमें इन्वॉल्व किया, जो नरेगा की स्कीम थी, दूसरी स्कीम थी, उसमें करके थोड़ा सा किया। फिर जाके सरकार ने उसको आज की डेट में ब्लैक टाक भी है, अल्लाह के फजल से बिल्कुल ठीक ठाक है। ये मेरा उस वक्त एक ख्वाब था। बाकी जो डिपार्टमेंट में रहा, चूंकि जब मैंने 92 पास आउट किया इंजीनियरिंग कॉलेज से, तब थोड़ा सा बेरोजगारी देखता है इंसान, जब दूर दराज का उसके पास सोर्सेज नहीं होती, तब इसको पता चलता है ये अनएम्प्लॉयमेंट क्या है। इसलिए मेरा फोकस हमेशा रहा, जितने भी मेरे साल रहे सर्विस के, इवन हॉर्टिकल्चर भी मैंने फोकस किया एंटरप्रेन्योरशिप पर ही, क्योंकि वहां भी बहुत सारे, आप कोल्ड स्टोर करें, आप जूस जैम करें, आप दूसरे कारखाने करें, आप ब्रीडिंग लाइन जो नया आया है, नर्सरी डेवलपमेंट जो आया है, दैट इज ऑल्सो एंटरप्रेन्योरशिप। तो उस पर मैंने फोकस किया और हर एक डिपार्टमेंट के पास बिल्कुल एम्प्लॉयमेंट एवेन्यूज हैं, स्कीम्स हैं। अब हमारे यूथ को जानना चाहिए, मेजर जो हमारे स्कीम्स हैं वो एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट के पास है, बिल्कुल, जो लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट कहलाता है। उसके अलावा खादी एंड विलेज के पास बहुत सारी स्कीम्स हैं, बहुत सारी, मैं कहता हूँ सिकाई इज द लिमिट, कोई फाइनेंशियल कोई बंदिश नहीं है उनके अगर पास। अगर किसी चीज की कमी है तो वो नौजवानों के आगे आने की जानने की जरूरत है। यु जन तय इंडस्ट्रीज मोर वह वक्त जरूरत है तम पत हॉर्टिकल्चर बहुत पर्टिकुलरली इन दोन जिक्र करें मौके बिकॉज यु जन तुंद तम इनोवेटिव आइडियाज तम गई इन दोन जान बड़ फले फूले तम। अब उन सब एक्सपीरियंसेस को आप बिल्कुल साथ लेकर के आए हैं जेके ईडीआई, तो ईडीआई में अभी जो आपकी तरजीहात हैं तो आए गोडनिक मीटिंग आते जज मीटिंग आते पन्न अफसरन सी डिस्ट्रिक्ट ऑफिसरन सी, तो अभी जो आपकी प्रायोरिटीज हैं तरजीहात हैं आते ही क्या क्या रहेंगी वो? अभी मैं नाजरीन को ये बताऊंगा कि जो एक जेके ईडीआई है इसके 2 रीजनल ऑफिस हैं, एक तो यहाँ सैमपोरा पांपोर में है, एक बड़ी ब्रह्मना जम्मू में है, ये मेजर हमारे हैं जो रीजनल ऑफिस डिस्ट्रिक्ट ऑफिस। इसके अलावा जो हमारे डिस्ट्रिक्ट हैं 20 डिस्ट्रिक्ट उनमें भी हमारे डिस्ट्रिक्ट नोडल अफसर भी हैं और उनका स्टाफ भी है। तो और 2 हमारे वुमन सेल हैं, एक तो यहाँ श्रीनगर प्रेस कॉलोनी में है, एक यहाँ जीवल चौक के नजदीक है जम्मू में, जहाँ फोकस रहता है कि वुमन बेस्ड जो उसका वुमेन एम्पावरमेंट और उसको थोड़ी डिफरेंट स्कीम्स देना, उस पर हमारा फोकस है। तो उस पर
भी जायजा लिया और जो जेके ईडीआई का मेन जो काम है दैट इज स्किल अपग्रेडेशन ट्रेनिंग्स और इसको एक्सपोजर देना है जी एंटरप्राइज के लिए कि ये कैसे एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनेगा, क्योंकि एंटरप्रेन्योरशिप होता है कि आप कोई बिजनेस या बिजनेसेस करेंगे जी. जिसमें आपकी फाइनेंशियल इन्वॉल्वमेंट होती है, लेकिन आप करते हैं इसमें रिस्क फैक्टर होता है. इसमें रिस्क फैक्टर होता है, आप प्रॉफिट के लालच में जाते हैं, मैं कुछ कमाऊं 10 पैसे जी. कुछ रोजगार कमाऊं, तो इसमें रिस्क फैक्टर होता है. तो उस चीज को तैयार करने के लिए एक यूथ को उसको काफी काउंसलिंग की जरूरत है. तो इस सिलसिले में मैंने आते ही मेजर 2 काउंसलिंग सेंटर एस्टेब्लिश किए जिनके मैं जिन कंट्रोल रूम के नंबर में थ्रू प्रिंट मीडिया दूंगा, क्योंकि अभी मुझे वो लैंडलाइन टेलीफोन अरेंज करवाने हैं. इसके साथ साथ हर एक डिस्ट्रिक्ट का जो लैंडलाइन टेलीफोन नंबर है वो भी मैं शेयर करूंगा थ्रू प्रिंट मीडिया इंशाल्लाह, ताकि मैं चाहूंगा कि जो यूथ कोई कंसेप्ट है उसका, कोई आइडिया है उसका आगे जाने की, उसको गाइड करने के लिए हम कैसे करेंगे, वो हमारे कंट्रोल रूम से या अभी मैं 1-2 नंबर भी दूंगा, वो उनके साथ बात करके जो भी हमारे वर्टिकल हेड्स हैं, जो भी हमारे फैकल्टी के एक्सपर्ट हैं, वो जरूर उनसे बात करेंगे. ज्यादा बेहतर रहेगा फिर ये फिजिकली हमारे इन ऑफिसेज में आए, चाहे या रीजनल ऑफिसेज में आए या डिस्ट्रिक्ट ऑफिसेज में आए, उनको भरपूर इंशाल्लाह गाइडेंस मिलेगी और आने वाले आप दिनों में देखेंगे कि एक अच्छी चेंज होगी. सर, चूंकि आप अभी विमेन फोक की बात कर रहे थे, हाल ही में तेजस्वनी मिशन यूथ स्कीम जो है वो लॉन्च की गई कुछ डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर, हमें बताइएगा कि औरतों के लिए ये कितनी मुफीद साबित हो सकती है और इस स्कीम का मेन मकसद क्या है? बिल्कुल, तेजस्वनी के साथ साथ अगर तेजस्वनी जो स्कीम है या ये मिशन यूथ की स्कीमें हैं, या इसके अलावा अभी जो फोकस है यूथ पर है, वो कोई म्यूजिक में कोई यूनिट कर सकता है, कोई ड्रामे के लिए सीरीज बना सकता है, कोई फिल्म मेकिंग कर सकता है, पैराग्लाइडिंग कर सकता है, बोट जो बोटिंग होती है आपके डाल में, या ये वो वाटर स्कूटी होती है उसमें, जिसको हम कहते हैं ये टूरिज्म सेक्टर में, उसमें भी हम सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं. मिशन यूथ की ये स्कीमें हैं. कल ही मुझे मिशन यूथ के जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी हैं वो मुझे मिले, हमारी कल यूनियन टेरिटरी की वो बैंकर्स मीटिंग थी, तो उसमें चीफ सेक्रेटरी साहब भी उसका चेयर कर रहे थे, तो उन्होंने ज्यादा फोकस दिया कि जो यूथ रिलेटेड स्कीमें हैं उनमें ज्यादा काम किया जाए. इसमें जरूर हम काउंसलिंग भी करेंगे, ट्रेनिंग भी देंगे, और बच्चों को चाहिए मतलब उनको घर बैठे पता नहीं चलेगा मिशन यूथ की क्या स्कीमें हैं, जो थ्रू लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट होती हैं, आगे उनका एम्प्लॉयमेंट डायरेक्टरेट होता है और एम्प्लॉयमेंट का हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक डिप्टी डायरेक्टर या असिस्टेंट डायरेक्टर एम्प्लॉयमेंट बैठता है, वो वहां जाके वो स्कीम्स के बारे में जान सकते हैं, या जो हमने अपने कंट्रोल रूम के नंबर दिए हैं उनसे बात करके जान सकते हैं. इसी तरह इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट में भी PMEGP स्कीम है जो बड़ी वास्ट है, या खादी विलेज का मैंने जिक्र है, उनके पास भी काफी सारे स्कीम है, बिजनेस रिलेटेड भी है, सर्विसिंग रिलेटेड भी है और इंडस्ट्री रिलेटेड भी है. और मेरा जो फोकस रहेगा इस डिपार्टमेंट इस इंस्टीट्यूट में आके, जो लोकल रहा है उसको हम एक्सप्लोर करेंगे, जैसे हमारा एप्पल यहाँ रहा है लोकल, यहाँ जम्मू में बासमती है आरएसपुरा में, लोकल जो प्रोडक्टर्स है उनकी ब्रांडिंग और उनको कैसे हम ज्यादा एक्सप्लोर करके ज्यादा बाय प्रोडक्ट्स बना के, जैसे मैं आपको कहूंगा कि एप्पल यहां पर हमारा है, अभी एप्पल में हम कहते हैं अभी मार्केटिंग का इशू है, तो मार्केटिंग हम बढ़ा सकते हैं. हमारे पास 6-7 लाख मीट्रिक टन सी ग्रेड आता है, कल एप्पल आता है, उसको हमने प्रोसेस करना होगा छोटे छोटे यूनिट डाल के. तो उसके लिए कोशिश मेरे रहेगी कि हम जो स्टार्टअप या इंक्यूबेशन सेंटर उनको इस चीज की तरफ आगे, उस चीज में उनको सिखा के उनको तरबियत दे के, क्योंकि अब मैं इंक्यूबेशन की बात करूंगा या स्टार्टअप्स की बात करूंगा, जरूर हमारे लड़कों को हमारे यूथ्स को आना चाहिए और इसके बारे में समझना चाहिए. जो आपने बजा फरमाया कि स्काई इज द लिमिट, तो बच्चों को जो पढ़े लिखे नौजवान हैं जो रोजगार के मतलाशी हैं, उन्हें सरकारी नौकरियों का इंतजार ना करते हुए JKEDI के साथ रابطہ कायम करना चाहिए, ताकि वो इन स्कीम्स के बारे में जान सकें और ये उनकी अच्छी तरह से काउंसलिंग भी करें, गाइडेंस भी करें और साथ भी दें. नाज़रीन आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग जैन के, हम अभी एक तजारती वक्फे के लिए रुकते हैं, वक्फे के उस पर आएंगे, आप तक पहुंचाएंगे अखबारात की सुर्खियां और उसके बाद आज के हमारे जो मेहमान हैं एजाज अहमद भट्ट साहब डायरेक्टर JKEDI उनके साथ मजीद बात करेंगे. हॉलमार्क ज्वेलरी की वाहिद ज्वेलरी दुकान यू आर ज्वेलर्स,
हॉलमार्क ब्रांडेड ज्वेलरी, उम्दा डिजाइनिंग और गारंटीड बेस्ट प्राइस। तो याद रखिए, यू आर ज्वेलर्स शाहरी खास नाले मारोड़, काजी कदल, सराफ कदल, श्रीनगर। मुल्क का नामवर आईवीएफ सेंटर वरदान, अमृतसर जालंधर में हजारों बेऔलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले दो सालों से वादी कश्मीर में वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी डॉक्टरों की टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मयसर हुई है। जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे, तशरीफ लाइए वरदान आईवीएफ सेंटर, मगर मलबाग, श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814021991। क्या आप शुगर, कोलेस्ट्रॉल और कब्ज से परेशान हैं? आपकी ये परेशानी दूर करने के लिए वेदांत हर्बल लेकर आया है डीसी 99 प्रीमियम आयुर्वेदिक जूस। अपने और परिवार की सेहत की भरपूर हिफाजत के लिए खासकर डायबिटिक पेशेंट्स इस्तेमाल करें वेदांत का डीसी 99 जूस। ये जड़ से रोग मिटाए और आपकी शुगर लेवल को हर वक्त कंट्रोल में रखेगा। वेदांत डीसी 99 जूस वादी के हर यूनानी स्टोर पे दस्तियाब है। फुटवेयर इंक्वायरी कॉल ऑन 7006949946। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे एंड के, और आज के प्रोग्राम में हमारे साथ यहाँ पे जुड़ चुके हैं तशरीफ फरमा है अजाज अहमद भट्ट साहब, जो कि है डायरेक्टर जम्मू एंड कश्मीर ईडीआई। इनसे मजीद और भी बातें होगी, लेकिन अभी वक्त हुआ चाहता है इखबारात की सुर्खियाँ शामिल करने का। मेरे पास है अंग्रेजी रोजनामा, इस पर यह खबर शाया हुई है, एलजी चेयर्स मीटिंग ऑफ जम्मू एंड कश्मीर हायर एजुकेशन काउंसिल। जी, एक उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है, टैलेंट की कोई कमी नहीं, कश्मीर से कन्याकुमारी तक असलाह करने और कौम को तरक्की से जोड़ने की जरूरत, दिफाई शोबे में दीगर स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर काम करने के लिए एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया गया, राजनाथ सिंह। जी, अगली सुर्खी अंग्रेजी रोजनामे से, यू कांट प्ले विद लाइव्स ऑफ पीपल, एस सी रैप्स जे एंड के एडमिनिस्ट्रेशन ऑन वेस्ट मैनेजमेंट। जी, एक अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में, इसकी शह सुर्खी है, डेंगू गेट्स डेडली, टू मोर डाई इन जम्मू टोल 5, जे एंड के रिपोर्ट्स 3,446 केसेस। जी, एक और सुर्खी उर्दू रोजनामे से, जम्मू कश्मीर अदबी रिवायत का घर, इल्म की हमारी जस्तजू जारी, एलजी। एक उर्दू रोजना मेरे हाथ में, मौसम के हवाले से खबर, बर्फ बारां, शबाना दर्जहरात में गिरावट, गुलमर्ग में -0.4 डिग्री रिकॉर्ड, मुगल रोड हनूज बंद, 70 मुसाफिर महफूज जगहों पर मुंतकल। ये सड़क के हवाले से जो यहाँ पे खबर शाया हुई है, आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस रोड पे सफर करने के ख्वाहां हों तो आप पहले ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से राबता कायम जरूर करें। जी, एक और सुर्खी अंग्रेजी रोजनामे से, लैक ऑफ कोल्ड स्टोरेज, राइपनिंग चैम्बर फैसिलिटीज डैमेजिंग एप्पल क्रॉप, गवर्नमेंट रिपोर्ट। वन मोर न्यूज फ्रॉम द सेम पेपर, एलजी फॉर बेटर यूटिलाइजेशन ऑफ एजुकेशन बजट। जी, एक उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में, इसमें एक इतला शाया हुई है, दिवाली के पेश नजर कश्मीर यूनिवर्सिटी के इम्तहान 24 अक्टूबर के बजाय 28 अक्टूबर को होंगे। और एक आखिरी उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में, स्पोर्ट्स पेज से ये खबर, कैम्फोर ने स्कॉटलैंड से फतेह छीन ली, आयरलैंड 6 विकेटों से कामयाब, ये T20 वर्ल्ड कप के हवाले से थी। और इसी अखबार से एक और स्पोर्ट्स खबर, गांदरबल में पहला इंटर कॉलेज खेल मेला इख्तिताम पजीर, 27 कॉलेजों के 1200 से जायद खिलाड़ियों ने शिरकत की। और आज के प्रोग्राम में शामिल हैं हमारे साथ बहसीत मेहमान एजाज अहमद भट्ट साहब, जो कि डायरेक्टर जेके ईडीआई है, इनके साथ सिलसिले कलाम जारी रहेगा। अभी वक्त हो चला है हमारे प्रोग्राम में गुड मॉर्निंग एजुकेशन के सेगमेंट का, डॉक्टर तारिक मारकूब साहब बिल्कुल तैयार बैठे हैं मुफीद और कारामद जानकारी लेकर के। ये भी आज के हवाले जो प्रोग्राम है, इस हवाले से, यूथ के हवाले से ही बात करते हैं। आइए पहले इनकी बात सुनते हैं, उसके बाद आज के हमारे मेहमान से और बात करेंगे। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। आज हम बात करेंगे इस सेगमेंट में, व्हाट इज पर्पज ऑफ स्कूलिंग। अगर किसी को भी हम बोलते हैं व्हाट इज पर्पज ऑफ स्कूलिंग, वो तो ये कहेगा टू प्रोवाइड द बेसिक्स वर्बल, मैथमेटिकल, साइंटिफिक लिटरेसी, सो दैट दे विल ग्रेजुएट टुमारो और दे विल गेट जॉब। सर, जॉब भी मिलेगी तो कामयाब नहीं होंगे, जॉब मिलना तो आगे खैर, कहां पे जॉब होगी, क्योंकि वो जॉब अभी हो सकता है, वो जॉब अभी तो बनी ही नहीं है। ये तो न्यूयॉर्क टाइम्स भी बोल रहा है कि
जो जॉब 2010 में जिसके पीछे सारे ट्रेंड थी वो 2004 में वजूद में ही थी। तो जो हम बच्चों को आज पढ़ा रहे हैं, हमें नहीं पता 20 साल बाद कौन सा जॉब होगा जो सबसे ज़्यादा हॉट होगा, जिसके पीछे लोग बच्चे जाएंगे, या कौन सी टेक्नोलॉजी होगी, क्योंकि वो अभी इन्वेंट ही नहीं हुई है। तो हमें बच्चों को क्या करना है, नॉट ओनली कि हम जो एकेडमिक्स में सिर्फ जो पढ़ा रहे हैं वापस रिगर्जिटेटिंग इन्फॉर्मेशन या टेकिंग टेस्ट इज नॉट सफिशिएंट, हमें बच्चों को इन्वॉल्व करना पड़ेगा, इस तरीके से इन्वॉल्व करना पड़ेगा, बिकॉज दे आर गोइंग टू बिकम सोल्यूशनरीज फॉर फ्यूचर। हमें क्या करना पड़ेगा, दे शुड बिकम, we should give them that knowledge, that tools and motivation to be the conscientious choice makers and engage change makers. Unko lage ki we are the responsible citizens, itne chote ho, ab koi kehta hai itne responsible unko, aap dekhiyega bachcha agar involved ho jayega unki energy aapse zyada hai, wo humse zyada koi nayi cheeze bata sakte hain agar hum unko involve kare, if we bring that joy to the classroom. Main aapko just aaj is t-shirt pe batata hu, ye ek t-shirt hai, isse केमिस्ट्री पढ़ाई जा सकती है, ज्योग्राफी पढ़ाई जा सकती है, हिस्ट्री पढ़ाई जा सकती है, अर्थमेटिक पढ़ाया जा सकता है, एंड बच्चे विल गेट इन्वॉल्व और उसको बेटर रिजल्ट देंगे। वो कैसे होगा, मेरे पास ये टी शर्ट है, मैं कई वर्कशॉप में इस पर काम करता हूं, जब हम वर्कशॉप में जाते हैं तो सपोज मैं बोलता हूं कि बेटा दिस इज मेड अप, इसके बारे में बोले व्हाट इज द ट्रू वैल्यू ऑफ दिस टी शर्ट, जब हम बोलते हैं इस टी शर्ट का ट्रू वैल्यू क्या है, तो कोई भी बंदा हमें क्या बोलेगा, जब हम बोलते हैं इसकी टी शर्ट की क्या कीमत है, तो उसका वो टैग देखेगा, टैग पे क्या देखेगा, वो टैग पे देखेगा ओके इसकी कीमत है, वो बोलेगा 600 रुपए, ओके 100% कॉटन। अब ये कॉटन है, वो ये बोल सकता है ये 100% कॉटन है, ये रेड कलर की है, इसके बारे में पूछ रहा हूं बेटा इस टी शर्ट के व्हाट इज द ट्रू वैल्यू ऑफ दिस टी शर्ट। अब जब हम ट्रू वैल्यू कहते हैं तो बच्चा क्या कहेगा, बच्चा हमें कहेगा कि ये सर ये रेड टी शर्ट है, इसकी कीमत 600 रुपए है जो इन्होंने टैग पे देखी। अब उसके बाद जो मुझे बोलना है, बच्चा टैग पे देखेगा वो कहेगा ये तो कॉटन की है 100% कॉटन, अच्छा ड्राई क्लीनेबल है, 600 रुपए की है, दिस इज नॉट द ट्रू वैल्यू। हम कहते हैं बेटा इसका ट्रू वैल्यू देखिए, ये कॉटन आता कहां से, इसके बारे में सारा आप जानकारी लाएंगे। अब बच्चा यूट्यूब पे जाए, अब वो कहीं पे भी जाए, वो देखेगा ओके ये जो कॉटन बना है, ये कॉटन जो दुनिया में सबसे ज्यादा प्रोड्यूस होता है, एक छोटी सी कंट्री है, दैट इज कॉल्ड उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान प्रोड्यूसेस 1/3 ऑफ द कॉटन दुनिया का, तो उसको पता चल गया उज्बेकिस्तान। लेकिन उसके बाद थोड़ा सा और डेप, ये तो डेसर्टेशन बन सकता है, 6 महीने के लिए बच्चों को दे दीजिए अपना करते रहें, या 3 महीने के लिए, वो कहेगा अच्छा वहां पे जहां बनता है, मगर कॉटन को तो आपको पता है उसको हर दिन फ्यूमिगेशन की जरूरत पड़ती है, क्योंकि टॉक्सिन से वहां पे उसके कीड़े बहुत ज्यादा लगते हैं। तो आपको पता है वहां पे अगर जब थोड़े डिटेल में जाएंगे तो 1 मिलियन बच्चे, 10 साल से 15 साल के बच्चे वहां पे पूरे दिन में फ्यूमिगेशन करते रहते हैं। वो देखेंगे हम, वो उसकी रिपोर्ट बताएंगे, फिर आगे देखेंगे जब पानी जहां पे इसको कलर दिया गया है वो कलर में और ज्यादा, आप देखेंगे वो कलर में के वो कलर भी पानी में जाता है, वो भी लोगों को प्रॉब्लम करता है, वो जो बच्चे जो फ्यूमिगेट करते हैं उनके जिस्म में भी जल जाता है और स्टोमक और आंखें खराब हो जाती हैं। तो बच्चे को पूछेगा व्हाट इज द बेस्ट अल्टरनेटिव, मैं आपको बताऊंगा। एक स्कूल में मुझे एक बच्चे ने बताया सर अल्टरनेटिव ये है कि इसके बदले सर वो गन्ना नहीं बो सकते कॉटन के बदले। कितना अच्छा है, बच्चे को इन्वॉल्व कीजिए ना। दूसरे ने कहा कि आज के बाद मैं कलर्ड टी शर्ट नहीं पहनूंगा सर, वो आज से वो बन गया वर्कर इसके लिए, मैं व्हाइट कलर पहनूंगा, एटलीस्ट वो जो पेट में उनको जो हो जाता है अल्सरेशन और बाकी चीजें, वो सारी चीजें, ये सारी बच्चों को सिखाई जा सकती है, एंड बच्चे विल गेट इन्वॉल्व। आपको पता चलेगा दे आर गोइंग टू बिकम द सोल्यूशनरीज, मेक देम, गिव देम दिस रेस्पॉन्सिबिलिटी, दे विल एंजॉय इट। आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग जे एंड के, और आज मुझे दे दीजिए इजाजत। एक बार फिर से खैर मकदम करते हैं आप सभी का प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जी एंड के में। आप देख रहे थे हमारा इन्फॉर्मेटिव सेगमेंट गुड मॉर्निंग एजुकेशन, जिसे पेश कर रहे थे डॉक्टर तारिक साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आपका ये सेगमेंट हम तक पहुंचाने के लिए। नाज़रीन आज हमारे प्रोग्राम में तशरीफ फरमा है डायरेक्टर जम्मू कश्मीर EGI एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट, जिनका नाम है एजाज अहमद भट्ट साहब। एजाज साहब, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे स्टार्टअप 2018 पॉलिसी के मुतालिक, इसमें तो ये पॉलिसी मुतालिक किमन चीजों का ख्याल आसान था, वो क्या रिक्वायरमेंट है इसके लिए? जरूर हम स्टार्टअप की भी बात करेंगे और इसके जो प्रीरिक्विजिट है इंक्यूबेशन सेंटर उस पर भी बात करेंगे। जी सर, तो ये जो स्टार्टअप है, ये स्टार्टअप हुआ कि कोई इनोवेटिव काम जो आप एक छोटे वक्त में ज्यादा मुनाफा, ज्यादा इकोनॉमिकल ग्रोथ, ज्यादा एम्प्लॉयमेंट करने के लिए करते हैं, तो ये कोई हम कहेंगे कि हमारे जहन के लिए या हमारी समझ का नहीं है चीज, नहीं, ये बिल्कुल सिंपल है। अच्छा। स्टार्टअप हम कहेंगे ऐसे कि हमारे पास सेब हैं,
तो इस सेब को हमने प्रोसेस करके कोई प्रोडक्ट बनाना है, इसको भी हम स्टार्टअप कहेंगे। स्टार्टअप में इसको भी कहेंगे, अभी बाहर वो कंसेप्ट है, यहाँ भी इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे आने की जी। वो रिक्शा है। अच्छा। रिक्शा में अभी सब्जी या फ्रूट वो एक कोल्ड चैम्बर बनाया जाता है तो उसमें भेजी जाती है, उसको भी हम एक स्टार्टअप ही कहते हैं। जो आपके जहन में कोई बिजनेस मॉडल आता है, कोई सर्विसिंग, कोई नर्सिंग होम, कोई रेस्टोरेंट, कोई होटल करना है आपको, वो भी आता है। जहां भी आप 10 रुपए कमाएंगे उसको हम स्टार्टअप कहेंगे। तो 2018 में एक स्टार्टअप पॉलिसी बनी है, तो ये पॉलिसी इसमें एक टारगेट दिया गया था 10 साल में हम 500 स्टार्टअप्स बनाएंगे, तो इसमें काम हुआ है नो डाउट। इसमें 192 एप्लीकेशन आई हैं और इसमें 87 जो है वो रिकॉग्नाइज भी हुए हैं। हाँ, इसमें स्टार्टअप में कोई आपका एज बार नहीं है, कोई क्वालिफिकेशन बार नहीं है, कोई भी आ सकता अच्छा, है कोई भी काम कर सकता है। इसमें सिर्फ ये है कि इसका टर्नओवर एक्सपीरियंस होना चाहे 7 साल से ज्यादा नहीं, 7 साल तक इसका रजिस्ट्रेशन या एक्सपीरियंस होना चाहे 7 साल का, 7 साल से ज्यादा वो क्वालिफाई नहीं करता। और इसका जो टर्नओवर है पर एनम वो 25 करोड़ से ज्यादा क्रॉस नहीं होना चाहिए, वो लाख हो, 4 लाख हो, 10 लाख हो, लेकिन 25 करोड़ वो क्रॉस नहीं होना चाहिए और ये एक फर्म या प्राइवेट लिमिटेड रजिस्टर्ड होना चाहिए। अच्छा, ये इसकी प्रीरिक्विजिट है। इसके अलावा जो हमने कहा कि हम इसको जो पुश अप फंडिंग करते हैं जब ये हो गया, हमने 3 साल के बाद इंक्यूबेशन इसका कर लिया। इंक्यूबेशन में हमारे बड़ी ब्रह्मणा और यहाँ सैंपल पांपोड़ में हमारे वर्क प्लेसेस हैं, वर्क स्टेशन हैं, जहाँ अलग अलग कैबिनेज हैं, लगभग 50-60 के करीब हैं। तो वहाँ ये एक कैबिन में बैठ के एक हम इनको पूरा इंटरनेट फैसिलिटी देके वहाँ वो अपना कंप्यूटर लैपटॉप वो फैसिलिटी ईडीआई देगी और बिल्कुल हमारा एक अफसर रहेगा, नोडल अफसर जो इनको पूरा गाइडेंस कर लेगा। हाँ, वो मैं शेयर भी करूंगा, 2 कॉन्टैक्ट नंबर में शेयर करूंगा। वो मैं चाहूंगा कि हमारे यूथ ये नोट कर ले, एक हमारा जो नोडल अफसर है, लेजान अफसर है, इसका नाम है विशाल, इसका नंबर है 9419216208। दूसरा इम्तियाज है 9419991997522। तो ये हमारे 2 नंबर है, इनके साथ मिनट दें आप हमारे यूथ बात। ये जिन नौजवानों को किसी तरह की भी दिक्कत आती है जेके ईडीआई स्टार्टअप्स के हवाले से या किसी और स्कीम के हवाले से, तो ये 2 नोडल ऑफिसर्स हैं जो श्रीनगर बेस्ड हैं और जम्मू, मेरे ख्याल से विशाल जी जम्मू का देखते हैं, दोनों जगह ही आपको मिलेंगे। अच्छा, दोनों विशाल जी का नंबर है 9419216208 और इम्तियाज साहब का नंबर है 9419975222। तो ये जो स्टार्टअप्स के हवाले से अभी हम बात कर रहे थे या इसके अलावा जो भी कोई स्कीम है इमसा तहनिश का ये वंश रहबरी गाइडेंस हासिल करने खतर अम पास पत फाइनेंशियल जनत इम्प्लिकेशन अच्छ पत पोस टूंग जरूरत तथ मुतलिक अगर कत एक छोटे से वक्त के लिए हम रुकेंगे। तो नाजरीन आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेल के, हम एजाज साहब के साथ ये जो बात है फाइनेंसिस की आखिरकार गैसकत उस पे हम बात करेंगे इस छोटे से वक्फे के बाद। जी नाजरीन आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुरमानी जी, इनके एजाज साहब से हम बात कर रहे हैं इस स्टार्टअप के हवाले से और फाइनेंसिस के हवाले से। ये जन अत पत पोसा लगान अगर कह कार करो तो हेचनो हेचनवान तो फ्री में तो वन अम अगर से जूस बनाऊं से इत पड़ी तो आपके जो इंस्ट्रक्टर्स होते हैं गाइड, बिल्कुल काउंसलिंग से लेकर के पूरा आप दिखाते हैं बिल्कुल लाइव वर्कशॉप्स के जरिए, उसके बाद इसे आप रेफर करते हैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, बैंक्स को करते हैं ये? नहीं, जो स्टार्टअप से इनको रेफर नहीं करते। अच्छा, इनको नहीं करते, इसके लिए आप इनके लिए आपके पास हम खुद करते हैं। इसमें मैं सिर्फ गुजारिश करूंगा कि इसमें ऑनलाइन ये अप्लाई कर सकता है startupjk.com। अच्छा, startupjk.com। दूसरा जो हमारा मेल आईडी है jkedi.org या आपकी वेबसाइट पे आकर के ये सारी मालूमात हासिल कर सकता है, या जो हमने अपने नंबर दिए उनके साथ ही बात करके पूरी जानकारी। इसमें क्या होता है, जब हमने इसका इंक्यूबेशन किया, हम इसको अपने इंक्यूबेट सेंटर जो हमारा डिजिग्नेटेड है यहाँ सैंपोरा पांपोर में और बड़ी ब्राह्मणा में, हम इनको वहाँ पूरा इंक्यूबेट करेंगे।
पूरा गाइडेंस करेंगे, दो तीन महीने उनको वर्क स्टेशन भी देंगे, गाइडेंस भी करेंगे कैसे करना है आपको, फिर जाके जब फिर उस माहौल से निकल के जब ये उस माहौल में जाएंगे तो इनको दिक्कतें नहीं होंगी। फिर जाके मैंने कहा कि ये जो कुछ प्रीरिक्विजिट है कि ये फर्म या प्राइवेट लिमिटेड होना चाहिए या इसका वेबसाइट तो इसको पहले साल में ही 10 लाख रुपया का एक पुशअप बूस्टिंग किया जाए फंडिंग कैसे जेकेईडीआई की तरफ। तो नाजरीन अभी हम वक्फे के लिए जाना चाहते थे, कुछ तकनीकी खराबी हुई लेकिन अब बिल्कुल तैयार हैं हम इस वक्फे के लिए। वक्फे से लौट के आएंगे तो अजाज साहब से हम और बात करेंगे। यूआर ज्वेलर्स शुभ लागान आ यूआर ज्वेलर्स हॉलमार्क सन ब्रांडेड ज्वेलरी लेटेस्ट डिजाइन अलाव गारंटीड बेस्ट कीमतस पर दस्तियाब छे। तशरीफ अनियो यूआर ज्वेलर्स शाही खास गोइन कदल शराब कदल श्रीनगर। नाजिन तुझे वजह गुड मॉर्निंग जेन के एसिड एजाज अहमद भट्ट साहब यम जन डायरेक्टर जे के ई डी आई से यम जन बाकी एप्लिकेंट्स यवान छे जे के ई डी आई वो गए ये हफ्त खंड आई काम करा मगर तुझे चूंकि ये जन ये माहौल तुझे पता बिल्कुल बारीकी सान छो तुझे पता कि कित कन छ आसान नौजवानस करन अप्रोच पत कित कन छ गसा हैंड होल्डिंग तो के स्कीम यम जन तुम वनो स्टार्टअप छ तुम करन फंड ते पाने अमे अलावा छ बैंकन हुंदा एक अहम रोल अथ जे के ई डी आई के यम ते स्कीम छ तथ मन पद ट्रेनिंग दिवान छु तम पत सारी चीज हाँ काउंसलिंग करव होवस ती क्या करन तमाम अम पत छ वान पत बैंकन हुन रोल। तो उस हवाले से आप थोड़ा सा बताएं कि नौजवानों को कभी कभी ये भी खदशा रहता है कि खबर पत बैंक दिया ऐसे लोन न दिया लोन मुख्तलिफ खदशात होते हैं जहन में, तो उस हवाले से जब एजाज साहब अब वहां पे हैं बिल्कुल आपके रवाबित हैं जाती तौर पे भी जो आपकी मनसबी जिम्मेदारी है उस हवाले से तय करो असल चीज फ्लैग बैंकन हुन रोल बैंकन हुन रोल तूत एनकोरेज कह यूत आसन गोस यह रूज मे वे कल पे वैकस शिकायत बहुस जी तौर ग वन जन बहुस जी तौर पे बैंकन पे गाथ गोस हरवन दारा बैंकस पे तत बैंक मैनेजर वोनमुत तत तम ट्राइबल लुक तम लिखित हूँ कि ना इंट्रस्ट यह केस बनान मे तम गाव मिलान तथा पंचा सा रुपये तरन तथ मे तम 5-10 साल सब्सिडी मिल तो तम लिखित हूँ उनसे लिख के लिया था कि नहीं हम ये अवेल नहीं करेंगे। तो बैंक मैनेजर साहब कहता है मैं नहीं ये जनाब ये गुजर लोग हैं ये डरते हैं लोन से ये नहीं लेते हैं। मैंने कहा नहीं ऐसा नहीं होगा आप इनको मिस गाइड करते हैं, सरकार इनको पूरा गाइड कर लेगी और जब ये डेयरी फार्म कर देंगे ये 10 रुपये कमाएंगे तो इनका जो स्टेटस एक नाम है वो चेंज हो जाएगा, ये जो बैंक मैनेजर या दूसरे लोग हैं ये भी हमारे समाज के हैं हिस्सा हैं, बच्चे भी कल यूथ होते हैं उनको ऐसा नहीं चाह रहा है उनको गाइड करना चाहिए। इनफैक्ट दो चीजें यहाँ पे, एक चीज ये कि जब कल यूटीएलबीसी हुई थी चीफ सेक्रेटरी साहब की सरबराही में तो वहां पे ऐसी शिकायत आई थी कि बैंक मैनेजर ने दीवान कहीं, तो फिर चीफ सेक्रेटरी साहब ने आप खुद भी मीटिंग में मौजूद थे तो उन्होंने बिल्कुल उनको कहा कि आप बताइए कौन नहीं दे रहा है नाम, एक टक मैसेज आप नाम दीजिए, आप मुझे नाम दीजिए, लेकिन लेकिन जो ये शिकायत कर रहे थे वो नाम नहीं दे पाए। वो किस वजह से उन्होंने कहा कि बहुत जगह से शिकायत है तो जिस माज हवन 800 रुपये किलो पदल शिकायत करें सब कुछ करें वो हम ही करते हैं हम डरते हैं हम कहते हैं ऐसा ही लाइट रहा है लिहाजा को नहीं आपको हक बनता है। डेफिनेटली आपकी जो इस वक्त ऑनरेबल एलजी साहब की जो इंतजामिया है फोकस है यूथ के लिए तो यूथ के लिए आप कहते हैं ग्रीवन सेल भी है हमारे टेलीफोन नंबर भी है आपको कहीं दिक्कत लगती है आप अपने इमीडिएट जो आपके डिस्ट्रिक्ट में डिप्टी कमिश्नर है उसको उसके पास अप्रोच करो कि बैंक का ऐसा रोल है, डिविजनल कमिश्नर है डिवीजन में उसको अप्रोच कर लो, हेड ऑफ डिपार्टमेंट से उनको अप्रोच करो जहां आपको लगेगा कि मेरा काम सही नहीं होता है। और डिस्करेज करने के हवाले से जब भी हम आपकी वसातत से ही ये नाजरीन से भी गुजारिश करेंगे कि ये सारे स्टार्टअप्स हैं जो भी यूनिट्स हैं चाहे वो गाय हो चाहे वो कोई जैम का यूनिट जो भी हो, एक चीज हमको जहन से निकाल देनी है सच सब्सिडी। अगर हम सब्सिडी ओरिएंटेड बने कि ऐसा सच अगर ये 15-15 साल अत 10 साल सब्सिडी वो सोन फोकस गोस ना आसन यम 10 साल कह जाए साहब एक जमाना था लोग लोन से डरते थे बीच में लोन लिया सब्सिडी खाई खत्म नहीं, आज की डेट में अब कल्चर चेंज हुआ डेफिनेटली आज लोग काम करना चाहते हैं तो हम इंशाल्लाह मैंने कहा कि हमारे दरवाजे बिल्कुल ओपन है इनके लिए, आप देखेंगे आने वाले टाइम में बहुत चेंज होगा, हमारे यूथ्स को आगे आना चाहिए, सरकार का बड़ा फोकस है इस चीज पर।
जी यूथ मिशन जो सीट कैपिटल है, सीट कैपिटल आप इंप्लॉयमेंट डिपार्टमेंट करेगी जिसमें 35% सब्सिडी मिलती है, यूथ स्टार्टअप लोन स्कीम दूसरी है, ये भी एम्प्लॉयमेंट खादी विलेज की है, या जो दूसरा हमारा नेशनल माइनॉरिटीज डेवलपमेंट एंड फाइनेंशियल कार्पोरेट वो हम खुद कर रहे हैं, उसमें हम कोई भी एक्टिविटी के लिए फंडिंग कर रहे हैं एट द रेट ऑफ 6% या एट द रेट ऑफ 8% डिफरेंट, उसमें एट्थ पास के लिए एक स्कीम है, ट्वेल्थ पास के लिए, और उसमें 10-20% होता है वो एजुकेशनल लोन भी देते हैं, कोई प्रोफेशनल कॉलेज डिग्री डिप्लोमा करता है उसके लिए भी सपोर्ट है, वो हमारे पास आए हमसे ये जाने कि उसको क्या क्या सपोर्ट है। इसी तरह जो हमने ये तो डिस्कस हमने किया ये स्टार्टअप पॉलिसी, तो कैपेसिटी बिल्डिंग में हमारा ज्यादा रोल रहेगा इंशाल्लाह। कैपेसिटी बिल्डिंग में ये रोल रहेगा कि मैं हर एक कॉलेज में पहुंचने की कोशिश करूंगा, और आने वाले टाइम में ये भी मेरा रहेगा एक ड्रीम कि हम सिलेबस में कुछ पोर्शन इसका कोशिश करेंगे एंटरप्रेन्योरशिप का कोई पोर्शन रहे, और जो इस वक्त जो मेरे लिए आसान हो वो हर एक कॉलेज में हम इस पर सेमिनार वर्कशॉप करेंगे एक एक दो दिन का, और हम बच्चों को जरूर बताएंगे कि ये एंटरप्रेन्योरशिप क्या होता है, क्योंकि पढ़ लिख के जब बच्चा निकलता है उसको कोई दिशा नहीं होती है। देखा गया है कि जो एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट है ये सब्जेक्ट सिर्फ कॉमर्स स्टूडेंट को ही पढ़ाया जाता है, हर एक के लिए होना चाहिए सबके लिए, लेकिन डायरेक्टर जे के ईडी आई प्रिंसिपल सारे खुद बड़ी असा है जन सोचन वाल तु सरबराह तु अमे एक्सपीरियंस हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट अमे इंडस्ट्रीज मज वक्त गुजर्म अगर वनो प्रायोरिटाइज करू तुम ट्रे चीज कम जन सो नौजवान हकन कर योकन रुझान कम जन तह बसान कि अंत पोटेंशियल चाहे सू क्रॉस सेक्टर्स कें तुम जाम कर्व इतने वो तुम्हें कह चीज जन वस सोन प्रोग्राम वन दो यूनिट हमारे हैं यहाँ जो अभी एप्पल कंसेंट्रेट थोड़ा सा बनाते हैं, क्या अच्छा होता कि हमारे यूथ हमारे इन्वेस्टर बड़े पैमाने पर इस एप्पल कंसेंट्रेट को बनाए, इस फिनिशड जो हमारा आता है टेट्रा पैक जो 20 रुपए में आज की डेट में वो छोटा पैक आता है, अगर वो मशीनें हम यहाँ डालें उसके लिए जो कॉमन फैसिलिटी सेंटर्स हैं, मेरी कोशिश रहेगी कि खादी विलेज के साथ कोई एमओयू करके कोशिश करूंगा कि जिस तरह उन्होंने इसमें वीविंग में क्लस्टर्स किए हैं, मैं चाहूंगा कि कुछ लाइन डिपार्टमेंट्स के साथ कुछ क्लस्टर्स यहाँ बने और क्लस्टर्स में हमारे यूथ को ये फैसिलिटी मिले, जैसे हम कहते हैं लेवेंडर और रोज, लेवेंडर रोज को एक प्लांट लगता है जहाँ वहाँ एक्सट्रैक्शन होती है ऑयल की, इसी तरह से ये फैसिलिटी बिल्कुल बहुत कम थी, तो हर एक चीज के लिए हम कोशिश करेंगे कि कोई कॉमन फैसिलिटी सेंटर भी बने ताकि हमारे जो दूर दराज के गांव देहात हैं वहां इन बच्चों को एक क्लस्टर की सहूलियत मिले और ये कोई भी एक्टिविटी कर सकते हैं। जी सर, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि ऐसे कौन कौन से बिजनेस आइडियाज औरतों के लिए सही है जो कि कम वक्त में ग्रो भी होगा एट द सेम टाइम प्रॉफिटेबल भी। देखिए आपने लॉकडाउन के दौरान देखा होगा कि बहुत सारे जो बिजनेस यूनिट्स है वो बंद करने पड़े, तो ऐसे कुछ बिजनेस आइडियाज हमारे साथ शेयर कीजिए जो कि लॉन्ग लास्टिंग है जो हमेशा चलेगा। वुमेन्स की बात करते कोई डिफरेंस नहीं है इसमें मेल और फीमेल में आज की डेट पे, ठीक है आज वुमेन्स करते हैं जैम जूस करते हैं पिकल्स करते हैं अचार बनाते हैं या बुटीक करते हैं रेडीमेड गारमेंट्स का करते हैं, लेकिन कुछ औरतें हैं जो इसे ज्यादा अच्छा काम करती हैं। यहाँ बड़गांव में एक फीमेल है वो लेवेंडर का करती है और क्या किया उसने रेंटेड पर लेवेंडर काश्त किया है रोज किया है लेवेंडर वो और कट फ्लावर करती है खुद वो ऑयल निकाल के मार्केट में उसका मार्केटिंग करती है वो सीड जो सीडलिंग है इसके फ्लावर के गुलाब के जो दूसरे आपके ट्यूलिप के बल्ब हैं वो उसका काम कर रही है उसमें वो सेल आउट कर रही है तो मशरूम के साथ बहुत सारे इसमें हैं जो सब्जियां कर सकती हैं नर्सरियां कर सकती हैं जो हमें हॉर्टिकल्चर सेक्टर में उसमें सब्सिडी सरकार दे रही है उसमें कल चीफ सेक्रेटरी साहब ने बताया बैंकों की एक स्पेशल स्कीम बनाई जाए नर्सरी डेवलपमेंट के लिए कर सकते हैं हम ये जो प्लांटेशन है हाई डेंसिटी नया जो मॉडल आया ये बना सकते हैं इसमें सरकार सपोर्ट कर रही है जब तक हम डिपार्टमेंट में नहीं जाएं स्कीम्स को नहीं जाएं तब तक हम कोई अच्छा काम नहीं कर सकते। अच्छा एक चीज जानना चाहेंगे एजाज साहब आपसे नौजवान क्या वन तड़ पथ मतलब तम क्या ब्रोट जे के ईडी आई एस सबत कर क्या अमुक वजह है ये कि तमन जानकारी कम कि यह वजह कि जे के ईडी आई वन तमत हुकूमत वी प्रत जाए जे के ईडी आई ने काम किया है बीच में कोविड वगैरह कुछ हालात रहे मे भी कुछ थोड़ा सा लेकिन इस इंशाल्लाह हमारा जो ट्विटर हैंडल है
वो ट्विटर हैंडल का भी मैं जरूर एड्रेस दूंगा, JKEDI4U4 numerical है। इसी तरह हमारा फेसबुक का भी सेम है, JKEDI4U। तो वहां से देख के या हमारे दफ्तरों में आके ये जान सकते हैं हमारे कितनी स्कीम्स हैं। दरअसल छना वशु क्या शैजा सब दरअसल छ ऐसे ज़हनस मन सरकार नौकरी सर ना ना दफ्तरी तवाल इंसान छ दपान की योर गोस गसुन इंसान अगर एत दफर ना गॉडिक लाइट चर्ची आनन आग ज 3 4 5 चीज इन 5 चीज अंत एस एस करो चन एप्लीकेशन प्रोसेस ते चर्ची मो इस जय सब जा जब तक मेरे पास टाइम अवेलेबल है मेरे पास डायरेक्ट आ सकते हैं यहां भी और मैं जब जम्मू में हूं वहां भी, और जो मैं डेडिकेटेड सेल्स बनाऊंगा मैं खुद मॉनिटर करूंगा। अगर कहीं शिकायत है कि मेरे अफसर ने जवाब नहीं दिया, काउंसलिंग नहीं किया, टेलीफोन नहीं उठाया, तो मेरे मेल पर वो अपना भेज सकते हैं डाटा कि इस तरह से हो गया। क्योंकि शिकायत ऐसी रहती है कि बहस गोस वे त्रे चीज पे तुम त्रे चीज दिन चीज नहीं एक ही दफा बताना है और एक दिशा हाँ जब हम दिखाएंगे एक बच्चे को वो काम कर सकता है। कोई रिजेक्शन हो जाती है बाद में आप देखें अभी हजारों बच्चे हैं जो सक्सेसफुली काम कर रहे हैं, म्यूजिक में काम कर रहे हैं, इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, सयाहत कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं। सर आपकी क्या एडवाइस होगी ऐसे नौजवानों के लिए जो स्टार्टअप करना चाहते हैं इनिशियल स्टेज में? स्टार्टअप जो है स्टार्टअप न सिर्फ EDI कर रहा है बल्कि अभी जो हमारी यूनिवर्सिटीज है, हमारा जो NIT है, हमारे जो बड़े बड़े कॉलेजेस हैं वहां भी इसकी सहूलियत है। ऐसी बात नहीं है कि EDI कर रहा है, वहां भी है। बच्चों को जानना चाहे कहाँ क्या है, वहां के जो प्रिंसिपल है, वहां के जो हेड हैं, उनसे मिलना चाहे, उनको जरूर उसमें मिलेगा। और मैं कोशिश करूंगा कि मैं क्वार्टरली एक मैगजीन निकाला करूंगा, उसमें मैं लाइन डिपार्टमेंट्स की भी जो है कुछ हाईलाइट्स और अपना भी जो है वो जरूर मैं निकालता रहूंगा और कोशिश करूंगा कि वो पब्लिक डोमेन में पहुंचे। जैसे कहावत पन्ने हच बहतर, अगर आपके पास अपना कोई हुनर है उसी पे आप थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट करें, फोकस करें, तो आप अपने लिए भी रोजगार पैदा कर सकते हैं और दूसरों के लिए भी उसका सबब बन सकते हैं। जो नौजवान नौकरियों के पीछे हाथ धो के जितनी मेहनत वो नौकरी ढूंढने में करते हैं, उतनी मेहनत अगर उससे कम ही करें इस चीज के लिए, तो वो मेरे ख्याल से साहिब रोजगार बन सकते हैं। उनके लिए जो सरकारी नौकरियां ढूंढ रहे हैं एक नसीहत, और जो नौजवान JKEDI को अप्रोच करना चाहते हैं उनके लिए एक नसीहत, क्योंकि हमारे पास प्रोग्राम में अभी एक डेढ़ मिनट। देखो जायद साहब, मैं बताऊंगा जो सच बात है, हम सरकारी नौकरी हमारे दिमाग में होती है, घुस गई दो तीन चीजें हमारे दिमाग में है, ये ले बच्चो ना आसन दबन चेची इंजीनियर या डॉक्टर बनो बिल्कुल पच्चीस दिमाग से बारह अच्छे अच्छे नौकरी कर। अगर ये चीजें हैं तो हम तरक्की नहीं कर पाएंगे, हम रोजगार देने वाले नहीं बनेंगे, हम भिखारी बनेंगे। फिर हमें ये छोड़ना है, हमारा जो प्राइम यूथ होता है, हम फार्म भरते जाते हैं, इंटरव्यू देते जाते हैं, दिनते जाते हैं, देते जाते हैं, आपको कितने लोगों को मुलाजमत दे सकते हैं सरकार? 4 लाख 5 लाख कितना? अब सब तो सरकार, ये जो डेवलप्ड कंट्रीज है वहां इन्हीं चीजों पर फोकस होता है। अब यहां भी हमारे मुल्क में भी ये स्टार्टअप वगैरह होता है, ये स्टार्टअप सिर्फ आपको गवर्नमेंट फंडिंग नहीं होगी, अभी प्राइवेट कुछ खिलाड़ी भी इसमें आ रहे हैं जो इसको दे रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया एजाज साहब इस मुफीद जानकारी को हमारे नाजरीन तक पहुंचाने के लिए। हमें यकीन है कि जो नौजवान ये प्रोग्राम जिन्होंने देखा उन्हें एक दिशा मिल गई होगी, वो JKEDI को अप्रोच कर सकते हैं या एजाज साहब के साथ बिल्कुल अगर इनके पास वहां वक्त होगा ये बिल्कुल मिलने के लिए तैयार हैं, आप इनको भी मिल सकते हैं और इनके जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिस हैं उनसे राबता कायम करके खुद रोजगार की स्कीमों से फायदा उठा सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया एजाज साहब आपका, और नाजरीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया ये प्रोग्राम देखने के लिए। आप अपनी आरा और तजावीज से हमें जरूर नवाजिए, हमें उसका इंतजार रहेगा। हर सुबह आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जिनके। आज के प्रोग्राम से मुझे और हुमैरा को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज़।